लो मेरे प्यारे भाइयों, अपने पास एक जोड़ी आई हुई है भैया सेल के लिए, लाल चीनों की। ठीक है मेरे भाई, लाल चीने कच्ची पीली आँख के। ठीक है मेरे भाइयों, नली भरे पामोचों में। ये चेक कर ले भाई, फ्रंट में फीमेल है भाई। ठीक है जी, और ये वाला नर है नीली नोक पंजों के अंदर। बहुत अच्छी जोड़ी है। ब्रीडर जिस मेरे प्यारे भाई को चाहिए हो वो भाई कांटेक्ट कर सकता है। ये देख रहे हैं भाई क्वालिटी आप, नर मादीन की ये नर है भाई, ये देखें भाई, और ये फीमेल है भाई। बहुत अच्छा पेयर आया हुआ है अपने पास। जिस भी प्यारे भाई को चाहिए हो वो भाई अपने से कांटेक्ट कर सकता है। क्वालिटी आपके सामने है। ठीक है मेरे भाइयों, प्योर पंजाबी मलवाई जोड़ा है, लाल चीने कच्ची पीली आँख के। ठीक है जी, ये देख लें भाई, एकदम मोइनर ब्लड के अंदर, चपटे सिर के, हड्डी जोड़ बिल्कुल बंद है भाई, पूरी जोड़ के। बेहतरीन जोड़ा है भाई, अंडे बच्चों की फुल गारंटी होगी भाई।